ये ऐसा ये कब से हो रहा है? हवासी वगैरह कब से है? एक महीने से? एक महीने से? नवंबर मंथ से। इट्स बीन अ मंथ, वो रेगुलर ऐसे चल रहा है? वीक में कभी कम हो जाती है, कभी ज़्यादा हो जाती थ्रू आउट द डे? है ऑलमोस्ट। Yesterday I asked her just for experimenting just to close her eyes and keep saying om om om, and she kept saying om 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 for 3 minutes and not a single yawning. So it says that I think the mind is हाँ, not वो anything, that's true. so it has to do something kind of thing. अच्छा, और क्या होता है बताएं? पानी चाहिए? पानी? या इसका क्या फ़र्क है आपका? क्या क्या फ़र्क है? एक तो बासियों में फ़र्क है मेरे को, और एक बोल चाल में फ़र्क है। अच्छा, मतलब ज़्यादा बोल नहीं पाती थी मैं। हाँ हाँ, और सो भी जाती हूँ, मतलब जाते हो, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं है कि नहीं सो पा रही। जो पहले हर समय और ये है कि थोड़ी सी हीट लगती है मेरे को कई बार ना, एकदम जैसे हीट बहुत ज़्यादा लगती है। कहाँ आज पे? सुबह जैसे मोशन नहीं तो मोशन मेरे को आ जाता है। आज मोशन नहीं आया तो फिर अच्छा। मतलब जैसे दवाई ली शुगर की मैंने, उसके बाद मोशन आया तो फिर हीट एकदम जैसे भी, जब तक वो अब जो मैंने खाना खाया वो जब तक वो होगा नहीं डाइजेस्ट, उसके बाद मतलब अच्छा, फिर अब जो पहले बहुत सुस्ती आ रही थी हर समय वाली? हाँ, मतलब ये है एक ये वाले जो आइस के मसल्स है ना, ये थोड़ी देर बाद ना ऐसे ये हिलने शुरू हो जाते हैं। अच्छा, और हाथ पैर भी ना कांप रहे हैं, किस समय? वीकनेस है। किस समय? मतलब जैसे मैं जैसे खाना खाना है तो दोनों हाथों को यूज़ करूँगी मैं, तो भी जैसे मैं बाथरूम जाती हूँ तो मेरे को लगता है कि मेरे पैर ना, पैरों की उंगलियां हैं जो वो कांपती हैं, अच्छा, और हाथों की भी उंगलियां कांपती हैं। जैसे मैंने ऐसे हाथ रखा है तो थोड़ी देर बाद मतलब मैं मोबाइल पे बात भी नहीं कर पाती। अच्छा, और कुछ? मतलब यही है कि वीकनेस है अंदर से। थोड़ी लगता है इम्प्रूवमेंट है पहले से। ये नहीं कह सकते कि इम्प्रूवमेंट पहले से तो है, हमें तो बहुत अच्छा लगा कि पहले से नहीं तो मैं बात ही नहीं कर पाती हम थी। तो कभी ऑफिस ज्वाइन कर लें अपना, ठीक हो जाए। और सांस लेने में वैसे नहीं होता। आवाज़ में कभी कभी अभी भी हो जाता है कि जैसे बंद हो जाती है ना, जैसे मैं किसी से बात कर रही हूँ तो वो पूरी बात नहीं हो पाती, नहीं, पर अब जैसे मुंह में रह जाती है। अच्छा, अब ओवरऑल कैसा है अभी आपका ये? ओवरऑल पहले से तो बहुत बेटर है। कितने परसेंट? भी जैसे बासियों में भी फ़र्क है, बासियाँ आती हैं कभी 20-25 आ गई, पहले तो बहुत आती थी। पहले तो हर समय रहती थी ना। अब वैसा नहीं है, किसी किसी दिन 8-10 भी हो जाती हैं, किसी किसी दिन मतलब थोड़ी, किसी किसी दिन ऐसे भी हो जाता है कि भाई 2-4 में ही हो गया काम। अच्छा, अब अपने आप को वैसे एक्टिव महसूस कर रहे हैं? हाँ, ऐसे तो ये है कि मैंने अपना वो टारगेट बना रखा है कि 40-45 मिनट तो तुम्हें वॉक करना ही है। पर ये है कि मैं इकट्ठा लोड नहीं लेती। मेरे को लगता है कि मेरे को ब्रीदिंग में प्रॉब्लम ना हो जाए या हार्ट अटैक वगैरह ऐसे कोई प्रॉब्लम ना हो जाए, इकट्ठा लोड नहीं लेती, क्योंकि मेरी पैरों की उंगलियां भी ना जैसे कांपती सी हैं, कई बार हाथ पैरों की उंगलियां ना कांपती हैं ठीक है। जब उठती हूँ ना। अब वो जो घबराहट और चक्कर वो नहीं है? चक्कर 1-2 मिनट के लिए या घबराहट 1 मिनट के लिए हुई है। जो पहले लगता कि नीचे धंस रहे हैं या बॉडी नीचे जा रही है वो अभी भी लगता है। जैसे मेरे को, जैसे जब मैं सुबह गोली लेती हूँ ना, फिर सारा दिन हाथ ऐसे रखूँगी तो मेरे को लगता है कि अंदर से प्रेशर पड़ रहा है, अच्छा। जैसे मेरे को पॉटी आएगी। पर मैं जब जाती हूँ तो वहाँ पे यूरिन नहीं होता बस।